और बात बताते हैं, जो दंगल में आप 10-10 हजार हम ही को रुपया देते हैं एक जवान को बुलाने के लिए, आपने 5 जवान बुलाने के लिए मुझे 50,000 रुपया आपने दिया था। लालू किसी से चित होने वाला नहीं है। अगर चाहे तो लौह प्रताप से कुछ देख सकते हैं। लौह प्रताप कहाँ है? लौह प्रताप पहलवान, लौह प्रताप अखाड़े पर आओ। चलिए अखाड़े पर लालू से हाथ मिलाइए। लालू से चलो।